कम से कम 5-5 mm जगह रहना चाहिए स्पीड पिन के लिए। पिन जो है पिन खा गया, ख़त्म हो गया। स्पीड पिन के लिए एकदम फिक्स जगह दिया। मोटा पिन भी तो ख़त्म हो गया। बस उतना बहुत है। डेली रूटीन मरीन यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब, शेयर, लाइक, कमेंट। कंप्लीट।